Hey there. Subscribe to my channel and also press this bell icon so you can get latest video notifications. And this is absolutely free. आज मैं आपको बताऊंगी खुश्क खांसी का बेहतरीन घरेलू इलाज। खांसी बजाते खुद कोई मर्ज नहीं है, लेकिन ये इंसान के जिस्म को लाक होने वाले दूसरे अमराज की अलामत के तौर पर जाहिर होती है, मसलन फेफड़ों, गले या किसी और हिस्से में इन्फेक्शन, खराश या एलर्जी वगैरह। इसके अलावा खुश्क खांसी के कई असबाब हैं। जैसा कि मौसम में होने वाले रद्दोबदल जो मुख्तलिफ किस्म के वायरस के नशोनुमा के लिए साजगार साबित होती है। बहुत ज़्यादा ठंडी और फ्रीज की हुई अशिया का इस्तेमाल, गर्दो गुबार और पोलन, रात देर तक काम करना, गर्म और हब्सज़दा जगह पर रहना या फिर तमाम दिन एयर कंडीशन कमरे में बैठे रहना वगैरह शामिल है। खुश्क खांसी के तदारुक के लिए कुदरती अशिया का इस्तेमाल बेहद मुफीद और फायदेमंद साबित होता है, क्योंकि खांसी के लिए बताई जाने वाली अद्वियात में नशा आवर अज्जा शामिल किए जाते हैं। इन अद्वियात में कोडीन नामी एक मुरक्कब शामिल होता है, जो अफीम से तैयार किया जाता है, जिसे खांसी को कम करने या पेन किलर के तौर पर इस्तेमाल करते हैं। तहकीक के मुताबिक कोडीन जहां खांसी में अफाका करती है, वहीं इंसानी सेहत पर मुज़र असरात भी मुरतब करती है। हल्दी, 1 गिलास नीम गर्म पानी में 1 चाय का चम्मच हल्दी पाउडर और 1 चाय का चम्मच अजवाइन पाउडर डालकर उसे अच्छी तरह मिक्स करें और दिन में 2 मरतबा इस्तेमाल करना बेहद मुफीद है।